हाय फ्रेंड, टाटा नेक्सॉन पेट्रोल कार 2021 का मॉडल है। इसका बम्पर हमने खोला हुआ था वायरिंग करने के लिए। देख सकते हैं इसका हेडलाइट वगैरह बाहर निकाला हुआ है, जो कि पूरा वायरिंग करके लिए हमने अच्छे से इसका। और इसकी जो बम्पर की फिटिंग रहती है, ऊपर 12 नंबर का, 10 नंबर का 3 बोल्ट खोलना है, नीचे की सारी फिटिंग खोलना है और इसका बम्पर बाहर आ जाएगा। देख सकते हैं कि जो हमने बम्पर बाहर लिया हुआ है।